नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं आप लोग का दोस्त वैद्य मनोज सिंह मौर्य आप लोग को बीच एक आज अद्भुत पौधा लेकर के आऊँगा जिसे चमत्कार ही समझें। आज तक बहुत से लोग उसको कचरा समझते आए हैं, लेकिन मैं आज उसका नाम पत्ता डंठल उस पौधे का पंचांग मैं दिखाऊंगा आप लोगों के बीच, और कुछ उसका खासियत है वो भी बताऊंगा। तो जो भी भाई बंधु हमारे इस चैनल पर नए हैं आयुर्वेदिक जंगल परिचायिका में, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल नोटिफिकेशन को दबा दें, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर भी ज़रूर करें ताकि दूसरे लोग भी उससे परिचित हो सकें। चलिए मैं आप लोगों को लेकर के चलता हूँ। तो दोस्तों मित्रों, ऐसे ही एक वनस्पति है जिसे सिहुण के नाम से जाना और पहचाना जाता है। इसे संस्कृत में सनूही, हिंदी में सेहुण, बांग्ला में मनसासीज, मराठी में नौडुंग, गुजराती में थोर, तमिल में इलाईकल्ली, तेलुगु में अकुजिमुडू, अरबी में जुकम तथा इसका लैटिन नाम है यूफोर्बिया नेरिफोलिया। इसका पौधा कांटों से भरा और गोल कांड युक्त होता है। पत्ते 6 से 12 इंच लंबे और मांसल होते हैं। फूल पीलापन लिए और बीज चपटे और रोएदार होते हैं। यह भारत में सब जगह अधिकतर बाग बगीचों के किनारे प्राप्त होता है। इसकी अनेक जातियां होती हैं। तो दोस्तों मित्रों, मैं इसका कुछ गुण बता दूं। इसमें यूफरवन, राल, नियार्स, रबड़, कैल्शियम, मैलेट आदि तत्व पाए जाते हैं। इसका गुण यह स्वाद में चरपरा, पचने पर कटु तथा हल्का चिकना, तीक्ष्ण और गर्म है। इसका मुख्य प्रभाव पाचन स्थान पर विरेचक रूप में पड़ता है। यह पीड़ाहर, रक्त शोधक, शोथहर, कफ निस्सारक, चर्म रोगहर तथा विषहर होता है। तो दोस्तों मित्रों, जो भी भाई बंधु मेरे इस चैनल आयुर्वेदिक जंगल परिचायिका व आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पर जो भाई बंधु नए हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक ज़रूर कर दें, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर भी करें। तो दोस्तों मित्रों, आपके क्षेत्र में इस सिहुण को किस किस नामों से जाना जाता है, कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। इसका मैं प्रयोग बता दूं। सिहुण के दूध में निशोत चूर्ण को भिगोकर इसे 3 से 6 मासा घी और शहद मिला कर दें। यह तीव्र विरेचक है। मलबंध, सिहुण के पत्तों का साग घी में भूनकर देने से मल पतला आता है। शुष्क काश, सूखा खांसी, सिहुण को काष्ठ में छेद कर काली मिर्च भर ऊपर से कपड़ा मिट्टी कर अग्नि में फूंक दें। उस काली मिर्च को निकालकर पीसकर मिश्री मिलाकर देने से काली खांसी में तुरंत लाभ होता है। पसली का चलना यानी निमोनिया, हब्बा डब्बा रोग, बच्चों के डब्बा रोग पर सिहुण के पत्ते अग्नि पर गर्म करके 5 से 20 बूंद तक रस निकालकर नमक और शहद के साथ दें। इसको गर्म कर पसलियों पर लेप करें तो पसली का चलना बंद हो जाता है। बवासीर, इसके पत्तों को गर्म कर बांधने से दर्द, खुजली, सूजन, बवासीर में लाभ होता है। बीवाई का फटना, सिहुण के दूध को एरंड के तेल में पका उसमें सेंधा नमक मिलाकर लगाने से बड़ी बीमारियां शीघ्र ठीक हो जाती हैं। इसके कुछ सावधानियां हैं। इसके दूध के अभ्यंतर प्रयोग से अधिक जलन तथा बमन होने लगता है, अतः सावधानी बरतें। तो दोस्तों मित्रों, मैं आशा करता हूं कि आप लोग इससे परिचित हो चुके होंगे और भली भांति जान गए होंगे और पहचान गए होंगे। तो आपके क्षेत्र में इस सिहुण को किस किस नामों से जाना और पहचाना जाता है, तो कमेंट करके अवश्य बताएं और आगे भी इसको शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इसका लाभ उठा सकें। तो फिर मिलता हूँ एक रोचक जानकारी के साथ अगले वीडियो में।
तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।